And this time, my you, I don't know what you, regarding the letter which has been written by former CP Bombay to Honorable Chief Minister of Maharashtra. Later, I got the copy. It's not signed letter. Letter has two parts. In one part, is regarding certain allegations against four ministers. And second part is four ministers' direction to the CP against his advice to FIRs should be registered in the case of seven-term MP Delkar, who committed suicide in Mumbai, and Mumbai police should register that case. That was the direction of the Home Minister. Advice of the CP was, though the suicide was in Bombay, where Delkar allowed to Jeev and Daman, and whatever the case was there regarding Jeev and Daman administration, so it should be given to Jeev and Daman administrative setup. That was the advice. You understand? Allegations against Home Minister, which is a serious allegation, is Home Minister has instructed some of the staff members of Bombay Police, they should collect 100 crores per month and hand over to him. You see, this particular allegation which CP has mentioned, he also said in his letter, he has briefed Honorable Chief Minister and me too. He will tell us over. In his briefing to me and his letter which I read, there is no information about actually collection of money or actually money has been transferred or handed to CM, not CM, Home Minister or his staff. This is an allegation. Regarding CP has mentioned my name, it is true that he met me. And he met me in connection with proposed his transfer, which Government of Maharashtra was going to issue the order. He discussed with me. And he said, at that time, there was a serious discussion, even today that discussion is serious there, regarding certain issue of Mr. Ambani's residence and certain sensitive material was somewhat near to Ambani's residence in particular vehicle. This vehicle found certain sensitive things. And when
Bombay police started investigating and media also started collecting information. One thing was brought to the notice. The vehicle was in the custody of late Harin, who was an automobile dealer. The vehicle was taken from him by one of the police sub-inspectors whose name is Wadi. This vehicle was used to keep exposure near the house of Sri Ambani. Then media in Mumbai started collecting information about Bhavade and some other people. Who is Bhavade? After getting information, I was told he was police sub-inspector. He was suspended about 16 years back, and recently he was reinstated in service. The decision to reinstate in service was neither taken by CM or Home Minister. It was taken by CP himself, and he was reinstated, and immediately he was given very important sensitive assignment. Now that Wadi is under arrest now. I don't know whether it is ATS or NI. They are investigating. One of the agencies has taken decision to arrest. The gentleman Hiren, who is now, who was assassinated, his wife has made a complaint to the police. The Wadi is responsible for her husband's murder, or death. You can say death, and so was that. So there is a specific allegation against this officer by DC's wife. Then question comes, this happened in the area officer of Mumbai police. Two, it happened the vehicle which was used by police officer was in the custody of fellow whose assassination. और इसलिए उन्होंने इस तरह की डिमांड की होगी तो मैं कोई इनको कोई इल्जाम नहीं लगाना चाहता. ये उनका अधिकार है, ठीक है, उन्होंने किया. मगर जहां तक सरकार की वो सहमति है, सरकार के सहमति के ऊपर इसका कोई असर नहीं होगा, क्योंकि गवर्नमेंट इज वेरी वेरी सीरियस एंड गवर्नमेंट इज फुल्ली अवेयर कि ऑल दीज एलिगेशन
in the form of letters written by former Sufi. These allegations had been made by him when he was shifted from important post to unimportant. सर, अनिल देशमुख इस्तीफा देंगे? छोड़ दिया है सर, आपने फैसला मुख्यमंत्री को छोड़ दिया, लेकिन आपको क्या लगता है कि अनिल देशमुख के गृह मंत्री रहते हुए जो जांच आपने सजेस्ट की है वो फ्री एंड फेयर होगी और वो अपोजिशन उस बात को एक्सेप्ट करेगा? बात ऐसी कि उनका इस्तीफा देना डिसीजन डेफिनेटली मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, वो लेंगे, हमसे बात करने के बाद लेंगे, हम इस पर डिस्कस करेंगे। मैं अभी आगरा से आया हूँ, मैंने किसी के साथ बात भी नहीं की, जरूर ये सब इशू और इसका इम्पोर्टेंस देखने के बाद जो दो तीन अल्टरनेटिव हमारे सामने आ सकते हैं, इसमें आप जो कहते हैं ये भी आ सकता है, मगर ऐसी बात हमने कही नहीं अभी तक की। पवार साहब बैठक करने वाले दिल्ली में, आप लोग क्या शाम को बैठक करेंगे शिवसेना के साथ, दूसरी पार्टियों के साथ? नहीं नहीं, कोई बैठक बैठक नहीं, मुझे मिलने के लिए मेरे स्टेट के पार्टी चीफ और यहाँ के हमारे लीडरशिप पार्टी के नेता आने वाले हैं। आज आप कल सुबह इस्तीफा मांग रही है, बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, इस्तीफा मांग रही है, कह रही है इस्तीफा दे दें। ठीक है, उनकी जिम्मेदारी इस्तीफा मांगे। अनिल देशमुख के रहते हुए मतलब जो ये इंक्वायरी अगर फेयर हो सकता है क्या, क्योंकि उनके ऊपर भी आरोप है? बात ऐसी है कि मैंने जिस व्यक्ति का नाम सजेस्ट किया है इंक्वायरी के लिए, इन्होंने इसका स्वीकार किया तो कोई इनके रास्ते में आ नहीं सकता, सच्चाई सामने आ सकता। सर, इस घटना के बाद आपके सहयोगी जो दल है, चाहे कांग्रेस हो शिवसेना हो, उनका रुख क्या है? जाहिर है बातचीत 24 घंटों में हुई होगी। मैंने किसी से बात नहीं की सर, मैंने शिवसेना से बात नहीं की, मैंने इनसे बात नहीं की, मैंने सीएम साहब से खाली बात की यहाँ आते समय कि इस बारे में हम हमारे व्यू है आपको बताएंगे। पवार सर, पवार सर, पवार सर के साथ क्या बातचीत हुई, उद्धव जी के साथ आपकी क्या बातचीत हुई? पवार सर, एक मिनट, सिर्फ ये बात क्या हुई इसलिए हुई। पवार सर, सवाल पवार गंभीर सिंह इस तरीके का आरोप क्यों लगा रहे हैं सर, क्या ऐसी वजह है कि इतने गंभीर आरोप लगा रहे हैं? सीधी बात है, ये आरोप लगाए इससे पहले सुनने जगह ये भी बात आ सकती है सामने। दूसरी, ये जो उन्होंने इंसिडेंट कहा, एक तो पिछले महीने का या कल से 16 तारीख का था, उसमें 17, 18, 19 ये दो तीन दिनों में इन बारे में उन्होंने क्या नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। सडनली जब उनको पता लगा कि उनको मुंबई पुलिस से हटाकर होमवर्क को जाना होगा, तब शायद ये बात उन्होंने सामने साहब इधर भी सुन लीजिए सर, क्या आप चाहेंगे कि कोई तटस्थ एजेंसी, सीबीआई जैसी कोई केंद्रीय एजेंसी इस मामले की जांच करे, क्योंकि आरोप पुलिस के एक बड़े अधिकारी सरकार के एक बड़े मंत्री पर लगा रहे हैं सरकार द्वारा? इसीलिए मैंने जो नाम सजेस्ट किया है इन सभी के ऊपर है। आपको लग रहा है सरकार गिराने की कोशिश हो रही है इन एजेंसियों के माध्यम से, आपका आरोप है? सरकार गिराने की कोशिश होगी या नहीं मुझे मालूम है, सरकार का इस पर कोई असर नहीं होगा ये मुझे मालूम है। पवार सर, मेरा ले लीजिए, ये सरकार को इससे एक डिस्टेबिलिटी तैयार करने की कोशिश हो सकती है, वे इससे कुछ होगा। सवाल था और सर से, परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखने की घटना घटी है, क्या आपको लगता है कुछ राजनीतिक हवा उसको मिली है और उसके चलते परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखा है? मेरे पास कोई इस बात का सबूत नहीं है, मैंने सुना दिल्ली में आकर गए थे जो भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर, ये भी दिल्ली में आकर गए थे, कुछ लोगों से बात की थी, उनका वो अधिकार है मैं ना नहीं कह सकता, और इसके बाद बार बार वहाँ एजुकेशन शुरू हो गई। पवार साहब, ये भले कहा जाए कि महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं, लेकिन दबी जुबान या खुली जुबान ये कहते हैं कि सारी पावर पवार साहब के पास है जो दिल्ली से फैसला लेते हैं। पवार साहब ने क्या फैसला लिया है,
कि पवार साहब सारे फैसले लेते हैं महाराष्ट्र के, आपका फैसला क्या है? मुझे कोई अधिकार नहीं, मैं कुछ फैसला लेता नहीं, पूछे तो सलाह देता है, नहीं पूछे तो नहीं देता। पवार साहब आपने महाराष्ट्र का नेतृत्व किया है, 100 करोड़ रूपए हर महीने की उगाही का, क्या कभी पहले आपने सुना? और क्या ऐसा हो सकता है कि अगर ये ऐसा आरोप लग रहा है तो उसमें सीबीआई की कोई भूमिका नहीं हो? किसी सीनियर ऑफिसर एक सबसे पूछेंगे वो हंसेंगे, 100 करोड़ हर महीने की बात कहने के बाद। तो कितने मिलते हैं सर? मालूम नहीं आपका क्या एसोसिएशन है, ये कलेक्शन में आपका कोई इंस्टॉलमेंट होगा, कोई एसोसिएशन होगा तो आप पूरे इन्फॉर्मेशन दे दो। पवार साहब पहले सचिन वाजी को शिवसेना से लिंक किया जा रहा था और परमवीर सिंह ने जो चिट्ठी लिखी उसमें अनिल देशमुख का नाम ले लिया, ऐसी स्थिति क्यों बन रही है कि बार बार घूम करके सरकार के ऊपर ही सब कुछ आ रहा है? बात ऐसी है कि जो सीपी के बारे में कुछ कदम उठाए शायद उनको फसल नहीं होगी, शायद दुखी होगी, और ये जिम्मेदारी अपने सिर पर नहीं आनी चाहिए, इस बारे में डाइवर्सन की चेक कीजिए। सर आपने कहा सर आपने कहा का भी एंगल है, सर आईपीएल बेटिंग का भी एंगल है सर उसमें, सर आपने कहा अनिल देशमुख के जो रेजिग्नेशन है उसका भी एक ऑल्टरनेटिव ओपन है, क्या क्या ऑप्शन है सर? क्योंकि बीजेपी ये कह रही है कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी नहीं हो पाएगी जब तक होम मिनिस्टर अनिल देशमुख रहेंगे, इस पे क्या? मैंने कहा है कि हम जिस व्यक्ति का नाम दे रहे हैं वो इंडिपेंडेंट कर सकते हैं, हमारा भरोसा है। एक जहाँ तक मेरे पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट, वहाँ तक मेरे लीडरशिप पार्टी के नेता, इन सबों के साथ हम तक बैठकर बात कर सकते हैं, कोई भी अल्टरनेटिव मुझे मालूम है जो कुछ नहीं करेगा, उस लाइन पर हम आगे जा सकते हैं। सर एक बात दो मराठी प्रवास है परमवीर, आप करेंगे परमवीर भी दिल्ली आकर गए थे और उनसे देवेंद्र फडणवीस से भी कुछ मुलाकात हुई इस आरोप लगाने के पहले, क्या आप ये कह रहे हैं कि परमवीर सिंह जो आरोप लगा रहे हैं उसके पहले उनकी अपोजिशन के नेताओं से और जो फडणवीस और उनकी मुलाकात हुई उसके बाद ये आरोप लगा रहे हैं? बात ऐसी है कि उन्होंने कई लोगों के साथ बात की होगी, मेरे पास कोई खास सबूत नहीं है, मगर मैं ये समझ सकता हूँ कि प्रतिपक्ष के नेता ने इसे कुछ इल्जाम लगाए तो उनका फर्ज है, इनका अधिकार है, इसे हम सीरियसली लेते हैं।